दोस्तों नमस्कार, आपका दोस्त सुखविंदर सिंह जलंधर से पर्ल एग्जीक्यूटिव। दोस्तों आज मैं पहुंचा हूँ आरसीएफ कपूरथला में, जहां मेरे साथ हैं अमनदीप सिंह जो एक आईलेट्स टीचर हैं। इनको कुछ प्रॉब्लम्स थी जो हमारे इस मेडिकल प्रोडक्ट्स आईपल्स ने सॉल्व की। मेरी इनसे मुलाकात गुरुमुख जी के माध्यम से हुई और आइए जानते हैं कि क्या प्रॉब्लम थी अमनदीप जी को और कितने टाइम से वो प्रॉब्लम फेस कर रहे थे और कब से आईपल्स यूज कर रहे हैं और उनको क्या क्या बेनिफिट मिला। प्लीज अमनदीप जी कुछ बताएं। माय नेम इज अमनदीप सिंह। मुझे 2-3 साल पहले प्रॉब्लम थी। जैसे घर में हम तड़का लगाते हैं, सब्जी को तड़का लगाते हैं, उसकी मुझे इसको फ्लेम मुझे प्रॉब्लम आती थी सांस लेने को, ह्यूमिडिटी डाउन होती थी। ठीक है, मैं बाहर जाता था घर से बाहर कि मैं सांस लूँ, फ्रेश हवा लूँ, है ना, मुझे थोड़ा रिलैक्स फील हो। पर डैडी ने मुझे बताया कि ये एक इंडस वीवा आई पल्स है कंपनी यहाँ पर, इसका ट्राई करो। तो मैंने पहले 2 महीने तो ऐसे ही है ना किया, नहीं विश्वास कम बहुत कम था। फिर मैं यूट्यूब देखा, मैंने उसको ट्राई किया। फिर मैंने सोचा एक बार मुझे ट्राई करना चाहिए, ट्राई करने में क्या हर जगह। मैंने ट्राई किया, मिनिमम 17 डे के अंदर मुझे रिलैक्स फील होना शुरू हुआ। फिर मैंने और सोचा कि नहीं यार, ये 17 दिनों में इतना बेहतर रिजल्ट है, क्यों ना मैं इसको कंटिन्यू करूं। फिर मैं अगले 2 महीने के पूरे के अंदर मेरी जो प्रॉब्लम थी, कम से 5 सालों की जो प्रॉब्लम थी, मुझे भी फ्रैंक बता रहा हूँ, है ना, वो मेंबर्स भी यूज करें। ओके, तो दोस्तों ये आई पल्स बेहतरीन प्रोडक्ट इंडस का है। आप इसे यूज करें, प्रमोट करें और अपने पास आज जितने भी लोग प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं